तो गाइस मस्ती पे न्यू अपडेट आ चुका है। ये अपडेट क्या है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अपना शक्ल दिखाता हूँ। तो मेरा शक्ल देखना। चलो सब लोग रेडी हो, तैयार हो? कैमरा रेडी? चल देखो दोस्तों, देख लो मैं हूँ। और सब लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू। चलिए मोबाइल के स्क्रीन पर शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जाके हमें प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाके सर्च करना है मस्ती ऐप, क्या अपडेट आया है। सर्च करेंगे मस्ती शॉर्ट, इसमें क्या अपडेट आया है। अभी क्या लिख रहा है, आइडियो इशूज़ फिक्स द आइडियो लाइव। अच्छा, आइडियो लाइव के फिक्स किया है, तो अपडेट करने के बाद हमें पता चलेगा। अभी पता चल जाएगा 1 सेकंड में। चलिए चालू करते हैं। इनका वीडियो खैर अच्छा है। चलिए आइडियो लाइव फिक्स किया था, हम सिर्फ आइडियो लाइव को चेक करते हैं। फिक्स बोला है अभी, मतलब इस अपडेट में आइडियो लाइव के फिक्स कर दिया, तो आप लोग अपडेट कर लेना। अभी हम चेक करते हैं आइडियो में साउंड आता है कि नहीं आता। तो इनका लाइव में फंस जाता हूँ। तो देखो मैंने इनका लाइव में क्लिक किया, बैक कर दिया। फिर से मस्ती ऐप पे जाएंगे, फिर से चेक करेंगे। इनका साउंड आ रहा है कि नहीं? साउंड नहीं आ रहा है। हेलो, इनका साउंड नहीं आ रहा। दूसरा किसी को देखते हैं, और कोई हो इसका देखते हैं। आइडियो ये लोग क्या किया, अभी तक अपडेट नहीं किया था। जैसे आप अपडेट कर लो उसके बाद आपको साउंड आने लगेगा। ठीक है, बाय ब्रो। लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।